بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ڈی جے صفا کے الیکٹریکل انجینئرنگ کے آن لائن لیکچر سیریز میں یہ پاور ڈسٹریبیوشن یوٹیلائزیشن کا پہلا لیکچر ہے. اس میں وی آر گوئنگ ٹو لک ایٹ دا انٹروڈکشن ٹو پاور سسٹمز. بیسکلی جو ہم لوگوں نے فرسٹ ویک میں جو چیز پڑھی تھی اس کو ہم لوگ پھر سے ایک مرتبہ دہرائیں گے اور پھر ایسا ایسا گروپ میں آ کے آگے موو کریں گے. اس لیکچر کی اگر ہم بات کریں تو اس لیکچر میں ہم لوگ دو میجر ایریاز کو کور کرنے کی کوشش کریں گے, اسٹرکچر آف دا پاور سسٹم اینڈ واٹ از الیکٹریکل پاور ڈسٹریبیوشن سسٹم. تو ایونچولی ہمارا جو اینڈ پروڈکٹ اس لیکچر کا ہونا چاہیے, دیٹ از وی شوڈ انڈرسٹینڈ دا اسٹرکچر آف دا پاور سسٹمز اینڈ وی شوڈ نو واٹ از الیکٹریکل پاور ڈسٹریبیوشن سسٹم اینڈ ہاؤ ڈز اٹ ورک. پاور سسٹم کی اگر بات کریں تو پاور سسٹم تین میجر حصوں میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے, جنریشن, ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن. تو ہمیشہ پاور سسٹم جنریشن سے اسٹارٹ ہوتا ہے, دین الیکٹریسٹی کو ٹرانسمٹ کیا جاتا ہے اور فائنلی ڈسٹریبیوٹ کر کے ہم لوگ اسے یوٹیلائز کرتے ہیں. تو یہ ہمارے تین میجر کمپوننٹ. اب اگر بات کریں اوور آل پاور سسٹم کی تو ہمارے پاس جتنے جنریٹنگ اسٹیشنز ہیں وہ بہت فار فلنگ ایریاز میں ہیں. جیسے پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں اب نارتھ سارے کے سارے ایریاز ہیں جہاں پہ الیکٹریسٹی کو جنریٹ کیا جاتا ہے. اب الیکٹریسٹی جنریٹ کرنے کے بعد جو یوٹیلائزیشن ہوتی ہے وہ اس کی اکثر بہت دور ایریاز میں یوٹیلائزیشن ہوتی ہے. اچھا, جتنی ہمارے پاس ابھی الیکٹریسٹی جنریشن ہو رہی ہے یہ ہمارے پاس موسٹلی ابھی ساری کی ساری سینٹرلائز جنریشن ہے. سینٹرلائز جنریشن سے مراد یہ ہے کہ کسی ایک پوائنٹ پہ ساری کی ساری جنریشن ہو رہی ہے, اسے آگے پھر فائنلی ڈسٹریبیوٹ کیا جا رہا ہے. سملرلی ایک اینٹیٹی اس ساری کی ساری جنریشن کو کنٹرول کر رہی ہے رادر دین دیٹ کے سب کے پاس ایکولی چیز ڈسٹریبیوٹ ہو. صحیح. اچھا, اب جو ہمارے پاس جتنی بھی الیکٹریسٹی جنریٹ ہوتی ہے اکثر اس کی فکسڈ وولٹیجز ہوتی ہیں. صحیح. پاکستان میں جو الیکٹریسٹی جنریٹ ہو رہی ہے موسٹلی اس کی وولٹیجز 11 کے وی ہیں. اٹ کین ڈفر, مطلب جنریٹنگ اسٹیشن کے حساب سے چینج ہو سکتی ہے, چیز ضروری نہیں ہے سیم رہے. فار ایگزامپل اگر کوئی اور جنریٹر, مطلب فار ایگزامپل ہو سکتا ہے کسی ایک جنریٹر کے لیے 11 کے وی الیکٹریسٹی مطلب وولٹیج لیول رکھا گیا ہو, لیکن اگر جنریٹر چینج ہو کوئی اور جنریٹنگ سسٹم ہو, وہاں 11 کے وی کی جگہ 10.8 کے وی پہ الیکٹریسٹی جنریٹ ہو رہی ہو, 12 کے وی الیکٹریسٹی جنریٹ ہو رہی ہو یا کسی اور وولٹیج پہ ہو رہی ہو, لیکن آئیڈیلی مطلب ایک اگر آپ ایک کوئی مین ویلیو لینا چاہتے ہیں تو 11 کے وی ہمارے پاس ایک ایسی ویلیو ہے جس پہ موسٹلی ہمارے پاس جنریشن کی جا رہی ہے. اب جنریشن کے بعد اب جیسے میں نے آپ کو مثال دی کہ ہمارے پاس ساری کی ساری الیکٹریسٹی کسی ایک اسکیٹرڈ ایریا میں جنریٹ ہو رہی ہوتی ہے اور بہت زیادہ دور, مطلب ایک پھر اس کو بہت زیادہ مطلب ساؤتھ میں لے کے آتے ہیں یا پھر کسی ایسے ایریاز میں لے کے آتے ہیں جہاں پہ الیکٹریسٹی کو یوٹیلائز کیا جائے اور بہت زیادہ دور ہے. اس میں مثال آپ دو ملکوں کے لے سکتے ہیں, پاکستان میں لینا چاہیں تو پاکستان میں ہماری ساری کی ساری الیکٹریسٹی جنریٹ ہوتی ہے وہ ہمارے پاس تربیلا کے بعد, مطلب تربیلا کے پاس موسٹلی جنریٹ ہو رہی ہے, یا پھر الگ الگ ایسے ایریاز میں تھر میں کچھ پلانٹس ہیں ادھر جنریٹ ہو رہی ہے, یا پھر پنجاب کے بیچ میں کچھ پلانٹس ہیں وہاں پہ جنریٹ ہو رہی ہے اور ان سے یوٹیلائز جو کی جاتی ہے, مطلب جو مثلی یوٹیلائزیشن سائٹس ہیں وہ وہاں سے ہنڈریڈز آف کلو میٹر سے تھاؤزنڈز آف کلو میٹر دور ہیں. یا اس کے اندر ایک اور مثال اگر لینا چاہے تو چائنا کی لے لیں. چائنا میں جتنی بھی الیکٹریسٹی پروڈیوس ہوتی ہے وہ ان کے ویسٹرن سائٹ میں, ویسٹرن چائنا میں پروڈیوس ہوتی ہے, اور سب سے زیادہ جو الیکٹریسٹی یوز کی جاتی ہے وہ ایسٹ اینڈ ساؤتھ چائنا اس کو یوز کرتا ہے. تو اب اس میں ٹھیک ٹھاک مطلب جو ڈسٹینس آتا ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹینس آتا ہے جنریٹنگ اسٹیشن سے لے کے یوٹیلائزیشن تک. اب اس ایریا کو کور کرنے کے لیے, کیونکہ فار ایگزامپل اگر ہم 11 کے بھی جنریٹ کر رہے ہیں اور اس کو بہت لانگ ڈسٹینس پہ الیکٹریسٹی کو ٹرانسمٹ کر دیں, مطلب بھیجنا اسٹارٹ کر دیں, تو ایونچولی ہمارے پاس لاسز بہت زیادہ ہو جائیں گے, اور جب ہمارے پاس لاسز بہت زیادہ ہوں گے تو آخر میں آتے آتے تک ہمارے پاس کچھ الیکٹریسٹی ایز سچ بچے گی نہیں. تو اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے واٹ وی ڈو از, ہم جنریٹنگ سیشن کے بعد وی گو فار دا ٹرانسمیشن لائنز, مطلب الیکٹریسٹی کو ہم ٹرانسمٹ کرتے ہیں ٹرانسمیشن وولٹیجز پہ لے جا کے. ہوتا کیا ہے 11 کے وی سے الیکٹریسٹی کو اسٹیپ اپ کیا جاتا ہے کسی ہائی وولٹیج پہ, جیسے فار ایگزامپل 765 اور 500 کے وی. کراچی پاکستان میں اس پہ بات کی جائے تو پاکستان میں 500 کے وی یوز ہوتی ہے, 220 کے وی یوز ہوتی ہے, 132 کے وی یوز ہوتی ہے ٹرانسمیشن لائنز کے لیے. ٹھیک ہے, اب الیکٹریسٹی کو جب آپ اوپر مطلب وولٹیج لیول آپ نے اس کا بہت زیادہ ہائی کر دیا, اوبویسلی پھر اس کا وولٹیج ڈراپ ریلیٹیولی کم ہوتا رہتا ہے. ٹھیک ہے, الیکٹریسٹی کو پھر لانگ ڈسٹینس میں اس طرح سے ٹرانسمٹ کیا جاتا ہے. ٹرانسمٹ کرنے کے بعد جب ڈسٹریبیوشن ایریا کے قریب آتی ہے, فار ایگزامپل جس ایریا نے اس کو یوز کرنا ہے اس ایریا کے پاس آتے ہیں, تو وہ اس کو اسٹیپ ڈاؤن کر کے ہم ڈسٹریبیوشن سائٹ پہ لے کے آتے ہیں. صحیح. تو بیسکلی ان ایریاز کو ہم لوگ الگ الگ وولٹیج لیول سے بھی
इनका इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम जनरेटिंग स्टेशन की बात करें तो अप टू 11 kV हमारे पास जितना जनरेटिंग साइट है उसको हम रख सकते हैं। ट्रांसमिशन साइट की बात करें तो ट्रांसमिशन साइट की अपनी अलग वोल्टेजेस हैं जो कि समझे यूजुअली 132 kV से 132 kV या इससे ज़्यादा की वोल्टेज होती हैं, एट टाइम 66 kV भी ट्रांसमिशन लाइन्स में आ जाती है। ठीक है, इसके बाद अगर आप डिस्ट्रीब्यूशन साइट पे आए, डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन, इसके बाद ट्रांसमिशन के बाद हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। डिस्ट्रीब्यूट करने से मुराद ये कि इवेंचुअली इलेक्ट्रिसिटी को एंड यूजर्स तक पहुंचाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम कराची सिटी की बात करें तो कराची में हमारे पास बहुत ज़्यादा रेजिडेंशियल कस्टमर्स हैं और बहुत ज़्यादा हमारे पास फिर इंडस्ट्रियल कस्टमर्स हैं, कमर्शियल कस्टमर्स हैं, सबके सब लो वोल्टेजेस पे इलेक्ट्रिसिटी ले रहे हैं, तो उनको ट्रांसमिशन लाइन से ऐसी बात है सीधी इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो हम इलेक्ट्रिसिटी को स्टेप डाउन करते हैं कम वोल्टेजेस पे, ऐसी वोल्टेज पे इस पर यूज़ किया सके। तो उसके लिए पहला स्टेप होता है हमारे पास मेन ट्रांस मतलब सेकेंडरी ट्रांसमिशन पे, उसको हम लोग ट्रांसमिट मतलब रोकते हैं, मतलब इलेक्ट्रिसिटी को स्टेप डाउन करते हैं। तो 132 kV से इलेक्ट्रिसिटी स्टेप डाउन की जाती है यूजुअली 11 kV पे। ठीक है, 11 kV पे ये जो स्टेप डाउन होता है ये होते हैं सब स्टेप डाउन डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन में इसको स्टेप डाउन किया जाता है। वहां से इलेक्ट्रिसिटी को PMT तक लेके आया जाता है, जहां से इलेक्ट्रिसिटी को फिर से हम लोग स्टेप डाउन करते हैं, उसको 400 या 220 kW पे और 220 वोल्ट पे लेके आते हैं और फाइनली हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं प्राइमरी कंज्यूमर्स तक। सही, तुम्हारे पास ये तीन मेजर एरियाज आ गए, जनरेशन, ट्रांसमिशन, देन डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन हमारे पास दो एरियाज में डिवाइडेड है, एक हमारे पास सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन है, एक हमारे पास यूटिलाइजेशन है, जो प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ आ जाता है। अच्छा, इसके बाद बात करें अगर हम जनरेटिंग स्टेशंस की तो जनरेट सिस्टम्स की, तो जनरेशन जो है इलेक्ट्रिसिटी में बेसिकली इट्स नथिंग अदर देन कन्वर्जन ऑफ एनर्जी, तो इट्स सिंपली एनर्जी कन्वर्जन, एक फॉर्म से एनर्जी को अगली फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, इसको हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की सेंस में ले जाते हैं। मतलब किसी भी फॉर्म से आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं, किसी और एनर्जी की फॉर्म से आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं, उसको हम जनरेशन का प्रोसेस कहते हैं। सही, तो फर्स्ट स्टेप हमारे पास सबसे पहले किसी भी इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम का जनरेशन सिस्टम होते हैं। अब हमारे पास डिफरेंट टाइप्स हैं जनरेशन सिस्टम्स के, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन की टाइप्स हैं। फॉर एग्जांपल थर्मल है, वाटर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, रिन्यूएबल सोर्सेज से जनरेट की जाती है, केमिकल सोर्सेज से जनरेट की जाती है, बहुत सारी हैं। इसमें से कुछ की मिसाल आपको यहाँ पे दी हुई है। फॉर एग्जाम्पल फॉर द थर्मल सोर्सेज वी कैन हैव कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस। वाटर की अगर बात करें तो फ्रॉम वाटर वी हैव हाइड्रो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी, टाइडल से बड़े आराम से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। रिन्यूएबल की बात करें तो वी हैव विंड एंड वी हैव सोलर, एंड फॉर केमिकल वी हैव फ्यूल सेल एंड देर आर मैनी अदर प्रोसेसेस एज वेल, बट दीज आर सम ऑफ द मोस्ट फेमस एंड कॉमन टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, जिनसे कॉमनली इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। अब बात करें जनरेशन इन पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान में हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन अच्छी खासी होती है, मतलब ओवरऑल समथिंग अराउंड अगर देखें तो 25,000 MW के आसपास वी आर जनरेटिंग एंड यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी। ओके, सो फॉर जनरेशन पाकिस्तान हमारे पास टोटल हाइड्रल जो है दैट इज समथिंग अराउंड 29%, थर्मल हमारे पास ऑलमोस्ट 65% है। उस थर्मल में अगर हम बात करें तो ऑयल हमारे पास 35% है, गैस हमारे पास 29% है। इसके अलावा ओवरऑल जनरेशन की बात करें तो अदर्स जो हमारे पास दूसरी सोर्सेस हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है दैट इज समथिंग अराउंड 6%। तो ये हमारे पास टोटल एक पाकिस्तान में इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का एक रेशियो। आप जनरेशन कराची की बात करें, कराची में बेसिकली कराची इलेक्ट्रिक इट रन दी इट इज द मेन यूटिलिटी कंपनी इन कराची सिटी, एंड इनकी अपनी जनरेशन भी है, एंड दे टेक सम इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम द नेशनल पूल एज वेल सो दैट दे कैन मीट द कराचीज ओवरऑल डिमांड। अब के इलेक्ट्रिक क्या प्रोक्लेम करती है, के इलेक्ट्रिक प्रोक्लेम दैट इट प्रोड्यूसेस अराउंड 2200 MW, और एक और मतलब इसके अलावा 1350 MW खरीदते हैं ये लोग नेशनल ग्रिड से सो दैट दे कैन मीट कराचीज ओवरऑल डिमांड। इन माई एस्टिमेशन कराचीज डिमांड इज समवेयर अराउंड 3400 MW टू 3600 MW, जो कि इंक्रीज ज्यादा हो रही है, एंड यू कैन इजली सी के मेजोरिटी ऑफ द टाइम वी आर नॉट एबल टू फुलफिल दिस डिमांड, दैट्स वाई वी फॉल इन द एरियाज ऑफ लोड शेडिंग। ठीक, अब इवेंचुअली दिस डिमांड हैज विल बी इंक्रीजिंग, एंड अब इन 3 years टाइम इट कैन गो समवेयर अराउंड 4700 MW, एंड सिमिलरली इन 5 to 7 years टाइम इट कैन हिट समवेयर अराउंड 7000 MW। तो कराची इज इन अ सिवियर नीड ऑफ इन्वेस्टमेंट इन द फील्ड ऑफ इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन।
इसके बाद अगर हम ट्रांसमिशन सिस्टम की बात करें तो ट्रांसमिशन सिस्टम इज बेसिकली ट्रांसपोर्ट, समझे, मतलब रोड्स का, जैसा रोड्स हाईवे काम करता है इस तरीके से समझो, इलेक्ट्रिसिटी की हाईवे, इट इज नथिंग एल्स देन दी हाईवे फॉर इलेक्ट्रिसिटी, जिससे इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट किया जा रहा है जनरेटिंग स्टेशन से डिस्ट्रीब्यूशन साइट्स तक, डिस्ट्रीब्यूशन एरियाज तक लेके आया जाता है। तो इसमें पहला स्टेप बेसिकली ट्रांसमिशन नेटवर्क का होता क्या है कि हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को स्टेप अप करते हैं, स्टेप अप करने का ट्रांसमिट करते हैं, बीच में अलग अलग हमारे पास एक कंज्यूमर है अगर, तो उसे टैप करके उस कंज्यूमर को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करते हैं, नहीं तो हम लोग इसको इवेंचुअली एंड पॉइंट तक लेके आते हैं और डिस्ट्रीब्यूशन सबस्टेशन तक इलेक्ट्रिसिटी को पहुंचाते हैं। अब ट्रांसमिशन की अगर पाकिस्तान में बात करें तो टोटल इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर पाकिस्तान इज समथिंग अराउंड 12,436 किलोमीटर्स, एंड यूजुअली वी यूज थ्री वोल्टेजेस फॉर ट्रांसमिशन इन पाकिस्तान, दैट आर 500 kV, 220 kV एंड 132 kV। ठीक है, इन तीन वोल्टेजेस पे यूजुअली इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसमिट किया जाता है इन पाकिस्तान। अब ट्रांसमिशन की बात करें तो ट्रांसमिशन हैज़ टू मेजर टाइप्स, एसी ट्रांसमिशन एंड डीसी ट्रांसमिशन। यूजुअली अगर हम पाकिस्तान को देखें तो पाकिस्तान में सारी की सारी हमारे पास अभी एसी ट्रांसमिशन होती है, जो कि नॉर्मल है। सही, नॉर्मली दुनिया में मेजॉरिटी जो ट्रांसमिशन होती है दैट इज एसी ट्रांसमिशन, डीसी ट्रांसमिशन बहुत कम जगहों पर होती है। इफ़ वी टॉक अबाउट पाकिस्तान, पाकिस्तान में सब कोई भी ऑपरेशनल डीसी ग्रिड मौजूद नहीं है। सही, अब डीसी ट्रांसमिशन और एसी ट्रांसमिशन में किस हिसाब से हम सेलेक्ट करें, कब हम एसी ट्रांसमिशन सेलेक्ट करें और कब हम डीसी ट्रांसमिशन सेलेक्ट करें? वेल, एसी ट्रांसमिशन ऑब्वियसली हम लोग उस वक्त यूज करते हैं जब हमारे पास डिस्टेंसेस बहुत ज्यादा नहीं, डिस्टेंस है, डिस्टेंस बहुत ज्यादा नहीं होता, या हमारे पास फ्रीक्वेंसी सेम रखनी होती है सिस्टम की, तो भी हम लोग एसी ट्रांसमिशन पे जाते हैं। डीसी ट्रांसमिशन को ऐसी जगह पे यूज किया जाता है जहां पे या तो हमारे पास डिस्टेंस बहुत ज्यादा हो, जैसे मैंने चाइना की मिसाल दी थी कि चाइना में सारी की सारी इलेक्ट्रिसिटी इनकी वेस्ट साइड पे प्रोड्यूस की जाती है, मेजॉरिटी जो इनके यूजर्स हैं वो इनके पास ईस्टर्न साइड पे या सदर्न साइड पे मौजूद हैं। सो इन दिस केस चाइना के लिए डीसी ग्रिड बहुत ज़्यादा सूटेबल होता है। इसके अलावा वी हैव केस ऑफ थ्री कंट्रीज, ब्राज़ील, अर्जेंटीना एंड पैराग्वे। इनमें दो कंट्रीज दे हैव द सेम फ्रीक्वेंसी ऑफ 50 हर्ट्ज और एक कंट्री की फ्रीक्वेंसी 60 हर्ट्ज है। तो इनके दरमियान जो इंटरचेंजिंग ग्रिड्स बने हुए हैं ट्रांसमिशन इलेक्ट्रिसिटी, ये लोग एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे से, तो दे हैव दे डू इट इन फॉर्म ऑफ डीसी। सही, ताकि डीसी से ये लोग मतलब डीसी इलेक्ट्रिसिटी आती है एंड पॉइंट तक, एसी पॉइंट तक, एसी मतलब एसी इलेक्ट्रिसिटी आती है डीसी कन्वर्टर स्टेशन से, कन्वर्टर स्टेशन से डीसी में कन्वर्ट होती है, डीसी में फ्रीक्वेंसीज का चक्कर इतना तो होता नहीं, तो दैट इलिमिनेट्स इवेंचुअली हमारे पास जो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ से डीसी से अगले अगली कंट्री में डीसी पे जाती है और वो उसको अपने पैरामीटर्स पे कन्वर्ट करके आगे उसको यूटिलाइज कर लेते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें हम डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स की, तो पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स जो हैं वो हमारे पास यूजुअली जितने भी जो शहर के अंदर हम अपनी इलेक्ट्रिसिटी के इंफ्रास्ट्रक्चर देख रहे हैं वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर है। सही, मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर जो किसी मुल्क का होता है वो होता है उसका डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर, जो शहरों में इलेक्ट्रिसिटी पहुँचती है या इंडस्ट्रीज तक इलेक्ट्रिसिटी पहुँचती है, गाँव और देहातों में एग्रीकल्चर लैंड में इलेक्ट्रिसिटी पहुँचती है, वो सारी की सारी डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से इलेक्ट्रिसिटी पहुँचाई जाती है। सही, डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर की इंपॉर्टेंस क्या है कि ये डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी कंपनी का कंज्यूमर के साथ लिंक होता है। सही, तो इवेंट इसी वजह से यहाँ पे वोल्टेजेस भी कम रखी जाती हैं कि किसी वजह से कैजुअलिटीज भी बहुत ज्यादा ना हो, अगर यहाँ पर हाई वोल्टेजेस हो तो यहाँ पे कैजुअलिटीज का भी चांस बहुत ज्यादा हो सकता है, और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में अगर फॉल्ट आए तो कंज्यूमर उससे डायरेक्टली इफेक्ट होते हैं, तो इसलिए भी डिस्ट्रीब्यूशन स्टेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और रेवेन्यू जनरेशन मेजोरिटी हर कंपनी का रेवेन्यू जनरेट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से ही हो रहा होता है, तो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम प्लेज अ रियली इंपॉर्टेंट पार्ट इन एनी यूटिलिटी कंपनी। इसके बाद अगर हम बात करें एक स्ट्रक्चर अगर आप देखना चाहें फिर से, तो हमारे पास बेसिकली दिस कम्स विद अ स्ट्रक्चर के हमारे पास पावर प्लांट से इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन सबस्टेशन तक जाती है, देन इट गोज टू द हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन, उससे वहां पे इसको स्टेप डाउन किया जाता है एंड इवेंचुअली इट कम्स टू द डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन, डिस्ट्रीब्यूशन सब स्टेशन से ये डिस्ट्रीब्यूट होती है आपके पीएमटी तक आती है, पीएमटी पे आने के बाद इसको फर्दर यूटिलाइजेशन एंड पे लेके आया जाता है घरों पे या इंडस्ट्री पे या कमर्शियल एरियाज पे, बाकी बाकी जगहों पे लेके आया जाता है। अच्छा, जितना भी हमारे पास इलेक्ट्रिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको हम बड़े आराम से वोल्टेजेस की बेस पे डिवाइड कर सकते हैं।
इसके बाद अगर हम बात करें डिस्ट्रीब्यूशन की, तो डिस्ट्रीब्यूशन में बेसिकली हमारे पास चार मेजर एरियाज आते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ग्रिड्स आते हैं, देन वी हैव द यूटिलाइजेशन, देन एनर्जी मार्केट्स आती हैं और एनर्जी स्टोरेज आती हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ग्रिड्स की हमने ऑलरेडी बात कर ली। डिस्ट्रीब्यूशन ग्रिड बेसिकली वो एरियाज हैं जहाँ पे ट्रांसमिशन एंड से इलेक्ट्रिसिटी आती है एंड स्टेप डाउन होकर डिस्ट्रीब्यूशन वोल्टेज में कन्वर्ट की जाती है। अगर हम यूटिलाइजेशन की बात करें तो जितने भी हमारे पास एंड यूजर्स हैं वो हमारे पास सबके सब यूटिलाइजेशन एंड पे आते हैं। तो यूटिलाइजेशन हमारे पास बेसिकली जहाँ पे यूटिलाइज की जा रही है इलेक्ट्रिसिटी, वो सारे के सारी यूटिलाइजेशन में आती है। इंडस्ट्रियल यूजर्स हों या कमर्शियल यूजर्स हों, रेजिडेंशियल यूजर्स हों, एग्रीकल्चरल यूजर्स हों, सबके सब हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन में आते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन में यूटिलाइजेशन के अम्ब्रेला में आते हैं। इसके बाद बात करें हम इलेक्ट्रिसिटी मार्केट्स की, तो मेजोरिटी जो हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी खरीदी और बेची जाती है, वो हमारे पास मेजोरिटी जो होती है वो डिस्ट्रीब्यूशन साइड पर होती है। सही, पाकिस्तान में फॉर एग्जाम्पल कराची की बात करें तो कराची में वी हैव अ मोनोपोली, एक ही कंपनी है जो कि इलेक्ट्रिसिटी हमें बेच रही है, वी हैव टू बाई इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम देम एट एनी कॉस्ट। जबकि लेकिन अगर आप बाकी मुल्कों की बात करें, मेजोरिटली अगर आप किसी डेवलप कंट्री की बात करें, तो दे हैव मोर देन वन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी फॉर वन सिटी। अब उससे फायदा क्या होता है कि पीपल हैव अ चॉइस टू बाय इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम डिफरेंट कंपनीज, कंपटीशन होता है, तो इवेंचुअली इलेक्ट्रिसिटी चीप भी होती है एंड क्वालिटी भी इंक्रीज होती है, कि पावर आउटेजेस बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं होते, या अगर पावर आउटेज हो जाए तो उस पर एक्शन भी बहुत जल्दी लिया जाता है। आखिरी पॉइंट हमारे पास जो आता है वो आता है एनर्जी स्टोरेज, जो कि हमारे पास सबसे कॉमन एग्जाम्पल उसमें यूपीएस की है या फिर डिफरेंट बैटरी बैंक्स की है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एनर्जी स्टोरेज अगर एक बड़े लेवल पर आप बात करें तो एनर्जी स्टोरेज किस पॉइंट पर होनी चाहिए। कुछ लोग इसे जनरेशन साइड पे रखना चाहते हैं, कुछ लोग इसे डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे रखना चाहते हैं, कुछ लोग इसे ट्रांसमिशन साइड पे रखना चाहते हैं। तो इस कोर्स में हम लोग इन चार पॉइंट्स को बहुत ज़्यादा डिटेल्स में पढ़ेंगे, क्योंकि हमने डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है, तो इन चार पॉइंट्स को हम बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन ग्रिड, यूटिलाइजेशन, इलेक्ट्रिसिटी मार्केट्स एंड एनर्जी स्टोरेज।